ओए टकलू, क्या हाल है? ओए टकलू, ले कंघी कर ले। रुक, ज्यादा बोलती है ना, अभी तेरी मम्मी को बताता हूँ। आंटी, हाँ क्या हो गया? आंटी ये अनाया रोज मुझे टकला टकला बोलती है। क्यों बोलती है ये टकला टकला? चल तेरी बोल अभी। सॉरी भैया। हंस क्यों रही है? तेरी मम्मी ने तेरे को अभी पीटा था ना। भैया समझ तो गए होगे।